दोस्तों पहले आप मेरे फ़ोन का नॉर्मल साउंड जो है सुन लीजिए। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे पता चलेगा कि फ़ोन का साउंड जो है बढ़ता है या नहीं बढ़ता है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रोमेनिया जो है हम म्यूजिक बजाते हैं, नो कॉपीराइट म्यूजिक है, इसको जो है हम यहाँ पे प्ले करके आपको दिखाते हैं। उसके बाद आपको पता चलेगा कि फ़ोन का साउंड कितना है। तो यहाँ पे फुल साउंड कर दिए और ये साउंड आप सुन लीजिए। तो ये नॉर्मल साउंड हुआ और वही जो है ये साउंड हम बूस्ट करते हैं। अब सुनिएगा ये साउंड कितना ज़्यादा जो है यहाँ पे निकलता है। तो आवाज़ समझ में आ गया होगा कि फ़ोन का साउंड जो है यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बूस्ट होता है। अगर मैं इसको और भी ज़्यादा बढ़ाना चाहूँ तो और भी ज़्यादा जो है बढ़ा सकता हूँ। तो अगर आपके भी फ़ोन के स्पीकर का साउंड कम निकलता है, आप चाहते हैं कि फ़ोन स्पीकर के साउंड को 2 गुना 500 गुना जो है करे, 100% से जो है 200% तक जो है करे, तो आज का वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने फ़ोन के साउंड को 200% तक जो है हाई कर सकते हैं। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते बताते हैं कि फ़ोन के साउंड को आप जो है 200% हाई कैसे करोगे। दोस्तों आपके फ़ोन का नॉर्मल साउंड जो होगा ना वो काफ़ी जो है कम होगा। उसको जो है आप बढ़ाना चाहते होइएगा तो कितना भी आप यहाँ पे स्पीकर भी जो है दबा देते होइएगा, यहाँ पे वॉल्यूम फुल कर देते होइएगा, फिर भी जो है फ़ोन का साउंड जो है ज़्यादा नहीं निकलता होगा। लेकिन आज की वीडियो देखने के बाद ये प्रॉब्लम आपसे दूर हो जाएगा। आप अपने फ़ोन के साउंड को डबल जो है कर पाइएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया तो यहाँ से वीडियो को लाइक कर दीजिए। लाइक करना बहुत जरूरी है क्योंकि वीडियो बनाने में काफ़ी मोटिवेशन जो है मिलता है। शेयर पे टच करके इसको दोस्तों के साथ व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप में शेयर कर दीजिए ताकि वो भी लोग इस वीडियो को देख सके और अपने फ़ोन के साउंड को जो है 2 गुना डबल जो है कर सके। कमेंट बॉक्स में आप किस कंपनी का मोबाइल यूज करते हैं, चाहे जो भी कंपनी हो, रियलमी हो, ओप्पो हो, यहाँ पे लिख के आप लोग जरूर भेजिए। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते बताते हैं कि फ़ोन के साउंड को आप 2 गुना जो है कैसे करोगे। उसके लिए आपको प्ले स्टोर से एक छोटी सी एप्लीकेशन फ़ोन में डालना होगा जिसका नाम है वॉल्यूम बूस्टर गोडेव। जब इसको ओपन करोगे तो यहीं पे ये ओपन होगा। ये सब जो है 00 आपको शुरू में दिखेगा। तो आपको सेटिंग वाला आइकन पर टच करके इसके सेटिंग में जाना है और वॉल्यूम बूस्टर को जो है यहाँ पे ये 60-50 रहेगा शुरू में, तो आपको 80 पे लाके जो है सेट करना है। 80 में इसलिए बोल रहा हूँ ताकि पहले 80 पे ही सेट कीजिएगा, अभी जो है आप 100 नहीं कीजिएगा, नहीं तो फ़ोन का स्पीकर जो है यहाँ पे दोस्तों ज़्यादा साउंड होने की वजह से चरचराने लगेगा। तो यहाँ पे ज़्यादा साउंड नहीं करना है, हमको 80 पे ही सेट करके रख देना है। उसके बाद हम बैक आएंगे और यहाँ पे वॉल्यूम फुल कर देते हैं। अभी हम साउंड बूस्ट नहीं किया है तो यहाँ पे मेरे फ़ोन का जो साउंड सुनोगे ना वो काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पे कम निकलेगा। ठीक है, तो यहाँ पे मैं साउंड आपको सुना देता हूँ। नो कॉपीराइट म्यूजिक जो है बजाता हूँ। ये देखिए ये नो कॉपीराइट म्यूजिक है, तो इसका जो है अभी नॉर्मल साउंड हम आपको सुना रहे हैं फ़ोन का, तो काफ़ी कम निकलेगा। ये सुनिए। तो ये साउंड अभी कम निकल रहा है। अब यहाँ पे हम बूस्ट करते हैं और बूस्ट करने के बाद जो है साउंड सुनिएगा। तो पहले हम बूस्ट करेंगे 50%, ठीक है, पहले 90-80 नहीं करेंगे, पहले 50 ही करेंगे और अब सुनाते ये साउंड सुनिए। आपको ज़्यादा जो है यहाँ पे निकलेगा साउंड। अगर इससे भी आपको जो है कम नज़र आ रहा है, आप चाहते हैं कि इससे भी ज़्यादा बढ़ाए, तो यहाँ पे आप इसको फुल कर दीजिएगा। 80 पर हम सेट किए थे, 80 फुल कर दिए। अब ये साउंड सुनिए। तो देख सकते हैं कितना ज़्यादा जो है साउंड बढ़ गया। इसी तरह से आप यहाँ पे साउंड को जो है जितना हाई करना चाहे आप कर सकते हैं। सिर्फ यहाँ से आपको बढ़ाना है और सेटिंग में जाके जो है यहाँ पे सिर्फ आपको सेटिंग करना है। अगर आप 100 कर देते हैं, 90 कर देते हैं, तो और भी ज़्यादा जो है यहाँ पे साउंड जो है निकलना लगेगा, जिससे फ़ोन स्पीकर में जो है साउंड आपको लो क्वालिटी का नज़र आ रहा है वो यहाँ पे आपको हाई क्वालिटी का और ज़्यादा साउंड जो है यहाँ पे सुनाई देने लगेगा। तो सुन सकते हैं कितना ज़्यादा जो है मेरे फ़ोन का साउंड जो है यहाँ पे बढ़ गया। इस तरह से फ़ोन के स्पीकर साउंड को आप इंक्रीज कर सकते हैं, 200% तक जो है हाई कर सकते हैं। उम्मीद है ये ट्रिक आपको काफ़ी बढ़िया लगा होगा, काफ़ी पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय दोस्तों।